अस्सलाम वालेकुम। जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल का मसला है ज़रा गौर से सुन लें। एक छोटा सा नुस्खा है, आप उसको इस्तेमाल करते रहें, आपको कोलेस्ट्रॉल का मसला बिल्कुल नहीं आएगा। ये थोड़ी छोटी सी वीडियो आप गौर से सुनिए। और साथ साथ जिन लोगों को कफ रहती है, खांसी रहती है, दायमी खांसी रहती है और सीने पे जकड़न रहती है, उनके लिए भी ये मुफीद है। गुले सुर्ख, गुले सुर्ख किसे कहते हैं? गुलाब के फूल को कहते हैं। आप लोगों ने क्या करना है, गुलाब की खुश्क पत्तियाँ ले लेनी है, उनको या गुलाब के फूल लेकर उसको ड्राई कर लेना है, उनको ग्राइंड कर लेना है। 1 चम्मच सुबह आपने शहद में मिक्स करके सुबह निहार मुँह ले लेना है। 1 चम्मच आपने शाम में ले लेना है, मगर कम अज़ कम फास्टिंग कंडीशन में हो, 10 से 12 घंटे आपको खाना खाए हुए हो। तो जो आपका कोलेस्ट्रॉल है बिल्कुल इंशाल्लाह नॉर्मल हो जाएगा, एलडीएल ख़त्म हो जाएगा, लिमिट में आ जाएगा। और उसके साथ साथ जिनको खांसी रहती है अगर वो इस्तेमाल करते हैं, और चेस्ट इन्फेक्शन है, थ्रोट इन्फेक्शन है, गले में खारिश है और सीने में जकड़न है, तो वो भी अगर इसको इस्तेमाल करते हैं तो उनको भी बहुत फ़ायदा होगा। नहीं तो आप एक काम और करें, आप लोग क्या करें, आप गुलकंद ले लीजिए, सुबह शाम उसका 1 चम्मच इस्तेमाल कर लीजिए। बहुत शानदार चीज़ है, इसको इस्तेमाल कीजिए और दूसरों लोगों तक इसको पहुँचाइए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स